अस्सलाम वालेकुम। जब इंसान छींकता है तो उस पल के लिए उसके पूरे आज़े रुक जाते हैं, छींक के बाद फिर से चालू हो जाते हैं। इसलिए छींकने वाले को इस दुआ को पढ़ना चाहिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह। तर्जुमा, सब तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं। छींकते हुए अगर कोई सुन रहा है तो उसे इस दुआ को पढ़ना चाहिए, यरहमुकल्लाह। तर्जुमा, अल्लाह तुम पर रहम करे। दुआ के बदले में फिर से छींकने वाले को कहना चाहिए, यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम। तर्जुमा, अल्लाह हिदायत दे तुम्हें, तुम्हारे मामलात को दुरुस्त करे।